वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com, बेल आइकन दबाकर पाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशंस। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अमरिंदर कुमार झा है और मैं कंसल्टेंट फिजिशियन इंटेंसिविस्ट हूँ। लोगों में ये बहुत कन्फ्यूजन रहता है कि कफ सिरप कौन सा लें। अब ये कफ सिरप हम कौन सा लें, ये डिसाइड बहुत सारे फैक्टर्स पर होता है। यदि हम ये डिसीजन लेना है कि कौन सा कफ सिरप लेना है, तो हमारे जो सिम्टम्स हैं, हमारे जो लक्षण हैं, हमें जो दिक्कत हो रही है, उस पर डिसाइड होता है कि हमें कौन सा कफ सिरप लेना चाहिए। यदि हमें सूखा खांसी है, यदि हम बस खांस रहे हैं और कोई ख़ास नाक से पानी नहीं निकल रहा है, कोई आँख से पानी नहीं, कोई नेज़ल कंजेशन नहीं लग रहा है, कोई यहाँ दर्द नहीं हो रहा है, तो जस्ट बस एक खांसी हो रही है। जब भी हम थोड़ा बात कर लेते हैं या कुछ और कारण से हमें खांसी होती है, धूल से, पोल्यूशन से, तो ऐसे में जो ड्राई कफ़ लेते हैं, उस ड्राई कफ़ में क्या होना चाहिए। उस ड्राई कफ़ के अंदर 3-4 कंपोनेंट में से कोई भी एक हो सकता है। चाहे नॉस्कपिन हो सकता है, चाहे डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन हो सकता है। तो इन दोनों में से इम्पॉर्टेंट, यही दो इम्पॉर्टेंट हैं। यदि नॉस्कपिन या डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन, इन दोनों में से यदि कोई भी कंपोनेंट हो, तो हम वो कफ सिरप ले सकते हैं जब हमें बस ड्राई कफ़ है। जनरली जो अब कोडीन के जो सिरप पहले मिलते थे, वो कोडीन जो कंपोनेंट है वो अभी बैन हो गया है, क्योंकि उसके दूसरे नुकसान भी हैं। तो ड्राई कफ़ के लिए नॉस्कपिन होना चाहिए सिरप के अंदर, या फिर डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन होना चाहिए। यदि हमें सर्दी खांसी भी है और साथ में गले में खराश भी है, तो ऐसे में हमें क्या लेना चाहिए। यदि हमें सर्दी खांसी भी है और गले में खराश भी है और थोड़ा बलगम भी निकल रहा है, तो इन सब चीज़ों के लिए, बलगम निकल रहा है, थोड़ा नाक से पानी निकल रहा है, थोड़ा आँख से आंसू निकल रहा है, तो इसको जो हम लोग नॉर्मल भाषा में बोलते हैं कि हमें सर्दी खांसी हो गई है, तो ऐसे में जो कफ़ सिरप हम इस्तेमाल करते हैं, उसमें नॉस्कपिन और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन तो होता ही है, उन दोनों में से कुछ एक, प्लस उसमें एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप की दवाई होती है। ये जो दवाइयाँ होती हैं, ये हमारा जो सेक्रीशंस है, जो हमारा बलगम है, जो नाक से पानी बना, उसको सुखाता है। तो इसमें 3 दवाइयाँ आती हैं जो कॉमन दवाइयाँ हैं, क्लोरफेनिरामिन, फेनिरामिन और लीवोसेट्रिजिन और सेट्रिजिन। ये जो 4 दवाइयाँ हैं, ये 4 दवाइयाँ जो कॉमन दवाइयाँ हैं, जो एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप्स में आती हैं। क्लोरफेनिरामिन, फेनिरामिन, लीवोसेट्रिजिन या सेट्रिजिन, इन चारों में से कोई भी कंपोनेंट हो आपके उस कफ सिरप में, तो उसको आप ले सकते हैं यदि आपको सर्दी खांसी आम भाषा में हो तो। यदि आपको सर्दी खांसी भी है और साथ में नाक जमा हुआ है, नाक में नेज़ल ब्लॉकेड है, मतलब नाक बंद है, और आपको जो साइनस एरिया है, जैसे यहाँ दर्द है, यहाँ पे दर्द है, इन सब एरियाज़ में यदि यहाँ पे दर्द है, यदि इन सब एरियाज़ में दर्द भी है और नेज़ल ब्लॉकेड भी है, तो उसके लिए हम डीकंजेस्टेंट यूज़ करते हैं। जो डीकंजेस्टेंट है, उस ग्रुप में जो कॉमनली यूज़ होता है वो होता है फिनाइलएफ्रिन। फिनाइलएफ्रिन जो है वो कॉमनली यूज्ड नेज़ल डीकंजेस्टेंट है। तो यदि हमें सर्दी खांसी भी है और नाक भी बंद हो रहा है, तो हम ऐसा कफ सिरप लेंगे जिसके अंदर नॉस्कपिन भी हो, जो सर्दी को खांसी को रोके, जिसके अंदर एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप्स की दवाई हो, चाहे लीवोसेट्रिजिन या सेट्रिजिन, साथ में फिनाइलएफ्रिन भी हो। ये फिनाइलएफ्रिन नेज़ल डीकंजेस्टेंट है और इससे नाक खुलता है और यहाँ जो साइनस का जो जगह है वो खुलता है, तो मरीजों को आराम मिलता है। यदि इतनी दिक्कतें हैं और साथ में आपको सांस भी फूल रहा है, तो ऐसे में हम जो कफ सिरप में है उसमें एक और कंपोनेंट ऐड होना चाहिए, जिसको कि हम बोलते हैं कि वो जो हमारा ब्रोंकस है उसको डायलेट, उसको फैलाता है, तो उसको बोलते हैं हम लोग ब्रोंकोडायलेटर। ब्रोंकोडायलेटर ग्रुप में बहुत सारी दवाइयाँ आती हैं, लेकिन जो बहुत कॉमनली यूज़ होती है वो है सैल्ब्यूटामॉल या टर्ब्यूटलिन।
सैल्ब्यूटामॉल में थोड़ा सा और चेंज होगा, तो साथ में लीवोसैल्ब्यूटामॉल भी हो सकता है। सैल्ब्यूटामॉल या लीवोसैल्ब्यूटामॉल या फिर टर्ब्यूटलिन, ये कॉमनली यूज्ड ब्रोंकोडायलेटर्स हैं। तो ये यदि कफ सिरप में और ऐड हो जाते हैं तो जो हमको सांस फूलता है उसमें आराम मिलता है। तो ये ब्रोंकोडायलेटर्स, ये जो हमारे अंदर की जो नली है, सांस की नली, उसको फैलाता है। साथ में इसके कुछ नुकसान ये है कि ये फैलाता तो है, लेकिन ये जो हमारी दिल की धड़कनें तेज़ बढ़ाता है और साथ में मतलब हमें पसीना भी आ सकता है। तो मरीज को जब भी ये ब्रोंकोडायलेटर्स लेते हैं तो उनको थोड़ा रेस्ट करना चाहिए, क्योंकि उनको थोड़ी देर में पसीना या फिर उनके दिल की धड़कन उनको खुद ही पैल्पिटेशन बोलते हैं, उनकी दिल की धड़कन खुद ही सुनने लगती है। तो ऐसे में ज़्यादा घबराना नहीं है। 5-10 मिनट का यदि आप रेस्ट लेंगे तो फिर ये जो दिक्कतें हैं उनसे आराम हो जाता है। यदि आपको, मैंने अभी जो बताया कि 4 कंडीशन, सूखी खांसी, सर्दी वाली खांसी, साथ में नेज़ल ब्लॉकेट, साथ में आपको ये सांस फूल रहा है, और उसके बाद जब आप खांसते हैं तो बलगम जो है वो बहुत मोटा मोटा निकलता है और वो पूरी तरीके से नहीं निकल रहा होता है। तो उसके लिए फिर हमें एक और कंपोनेंट हमारा ये ऐड होता है, जिसमें कि जिसको म्यूकोलिटिक्स बोलते हैं। म्यूकोलिटिक्स में जो कंपोनेंट है उसमें चाहे वो ब्रोमहेक्सिन हो सकता है, चाहे वो गुआफेनेसिन हो सकता है। ब्रोमहेक्सिन, गुआफेनेसिन, ये जो दोनों कंपोनेंट है, ये दोनों कंपोनेंट म्यूकोलिटिक्स है। तो यदि आपके कफ सिरप में ये भी दोनों चीज़ें कंपोनेंट ऐड हो गई, चाहे ब्रोमहेक्सिन या फिर गुआफेनेसिन, तो यदि कुछ लोगों को बलगम जमे, जो बूढ़े लोग हैं या फिर बहुत जो क्रॉनिक स्मोकर हैं जिनको सांस की बहुत दिक्कत है, तो उनके बलगम जम जाते हैं, तो उसको खोलने के लिए ये म्यूकोलिटिक दवाई यूज़ करते हैं। तो ये 5 कंपोनेंट एक ड्राई कफ सिरप के लिए, नॉस्कपिन या डेक्स्ट्रोमेथार्फन। यदि सर्दी खांसी बलगम साथ में हो तो एंटीहिस्टामिनिक ग्रुप्स की जो दवाई होती है वो ऐड हो जाती है, जिसमें कि क्लोरफेनारामिन या लिवोसेट्रिजिन या सेट्रिजिन ग्रुप की आती है। साथ में यदि नाक भी ब्लॉक हो तो ऐसे में नेज़ल डीकंजेस्टेंट यूज़ होता है, जो फिनाइलेफ्रिन नाम से आता है। साथ में यदि सांस भी फूल रहा है तो ब्रोंकोडायलेटर्स ऐड होते हैं, जिसमें कि कॉमनली यूज़ होने वाले सैल्ब्यूटामॉल, लीवोसैल्ब्यूटामॉल और टर्ब्यूटलिन है। यदि ये सब होने के बाद बलगम भी बहुत जमा हुआ आता है और बलगम भी पूरी तरीके से नहीं निकलता है, तो उसके लिए म्यूकोलिटिक दवाई यूज़ करते हैं। तो ये 5 कंपोनेंट यदि आपकी कफ सिरप में हैं और आपको ये सब पूरे सारे सिम्टम्स आ रहे हैं तो आपको लेने चाहिए। बाकी यदि आपको बस एक सिम्टम है तो बस उसकी दवाई लीजिए। यदि बस सेक्रेशंस बहुत आ रहा है तो उसके लिए अलग कंपोनेंट है। यदि नाक भी बंद है तो उसके लिए अलग कंपोनेंट है। यदि आपको सांस में भी दिक्कत आ रही है तो उसके लिए अलग कंपोनेंट है। और यदि आपको बलगम जमा हुआ बहुत है तो उसके लिए अलग कंपोनेंट है। तो ये सब चीज़ों को मैं इसलिए भी बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि ये एक बार में समझ में नहीं आती हैं, और यदि आप इसको अच्छी तरह समझ लेंगे तो आप खुद ही भी डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन सी कफ सिरप चाहिए। वैसे आपको डॉक्टर्स की सलाह तो लेनी चाहिए, लेकिन यदि इनकेस आपको डॉक्टर की सलाह नहीं मिल पाती है किसी कारणों से, तो आप ये डिसीजन ले सकें कि आपके जो कफ सिरप है आपको कौन सा लेना चाहिए। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। धन्यवाद।